बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाया मटन नमकीन गोश्त, ठीक है, जो कि बहुत ही मज़ेदार रेसिपी और बहुत ही मज़ेदार लगती है, ठीक है। मैं कुछ दिनों से मेरी तबीयत ख़राब थी, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाई, ठीक है। तो मटन नमकीन ये गोश्त है जो कि बहुत ही मज़ेदार लगता है, सबको अच्छा लगता है, ठीक है, खाने में भी और देखने में भी, और बहुत ही मज़ेदार लगता है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और कमेंट में बता दीजिएगा, ठीक है। तो इसकी रेसिपी बहुत ही इजी है, ठीक है। इसमें मतलब ज़्यादा मसाले हम नहीं डालते हैं, ठीक है ना। हर किसी का अपना तरीका होता है, वो किस तरीके से बनाते हैं, किस तरीके से नहीं बनाते, ठीक है। जो हमारा तरीका है वो हम आपको बता देते हैं, ठीक है। तो ये जब हमने बनाया बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बना था, ठीक है। तो इस इसको बनाना बहुत ही इजी है, मतलब इसमें ज़्यादा मतलब हम कुछ नहीं डालते, जिसकी वजह से ना मतलब कुछ लोग बहुत ज़्यादा चीज़ें डाल देते हैं, मतलब ये वो। हम सिर्फ 3 से 4 चीज़ें इसमें ऐड करते हैं, ठीक है। उसके बाद ही मतलब हमारा ये चिकन गल भी जाता है और बहुत खाने में भी बहुत मज़ेदार और टेस्टी लगता है, ठीक है। जिस तरह मैंने बनाया इससे कि आप भी एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, ठीक है, टेस्ट कीजिएगा। चलती है रेसिपी की तरफ, ठीक है। हमने एक कढ़ाई में मटन लिया है, ठीक है। मटन को अच्छी तरीके से धो के हमने, आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। उसमें हमने ये इसमें ऐड कर दिया है मटन। कैमरा मैंने पकड़ा हुआ था, बना मम्मा रही थी, ठीक है। तो तबीयत मेरी नासाज होने की वजह से मैंने नहीं बनाया था, और कुछ दिनों से मैंने वीडियो भी नहीं डाली थी क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी, ठीक है। तो इसका जो गंदा पानी है वो हमने निकाल दिया है। इसके ऊपर फिर हमने पानी ऐड कर दिया है, तकरीबन 5 से 6, मतलब वो उसमें हमने कप हमने पानी के ऐड किया। फिर लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड किया, ठीक है। तो उसके बाद हमने इसमें हस्बे ज़ायक़ा इसमें नमक ऐड कर दिया है, ठीक है ना। इसके बाद हमने इसमें और कोई चीज़ ऐड नहीं की, ठीक है। पानी आपने हस्बे ज़ायक़ा ऐड करना। आपको अपने चिकन गोश्त का पता होगा कि हमारा गोश्त कैसा है, किस तरीके से गल सकता है, नरम है या सख्त है। तो हमने चूल्हे पे रख दिया था, तो हमारा पानी ड्राई हो गया था, ठीक है, ड्राई होने वाला था, ठीक है। और मैं चेक कर रही थी कि गोश्त गला है या नहीं गला। गोश्त गल चुका था, ठीक है। तो उसके बाद इसको मैं हिला रही थी ताकि इसका पानी जो एक्स्ट्रा है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो हमने सिर्फ 2 चीज़ें ऐड की थी, ठीक है ना। उसके बाद हमने ये थोड़ा सा पानी ड्राई हुआ तो हमने इसमें ऑयल ऐड कर दिया, ठीक है, ताकि इसकी भुनाई अच्छे तरीके से हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब ऑयल ऐड करने से ना एक तो पानी जल्दी ड्राई हो जाता है, ठीक है ना। इसके ऊपर हमने फिर काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया था, सिर्फ काली मिर्च का, ठीक है। इसके बाद हमने कोई और मसाला नहीं ऐड करना, ठीक है। तो ऑयल डाल के हमने इसको मतलब इसका पानी ड्राई किया। ये देख रहे हैं इसकी भुनाई बिल्कुल हो चुकी है, ये देखें घी ऊपर आ चुका है। इसकी शक्ल भी आपको बता रही है कितना मज़ेदार और यमी है। इसमें कोई ज़्यादा मिसाले नहीं है, बस काली मिर्च है, अदरक और लहसुन है का पेस्ट है, और मतलब ऑयल डाला है, बस नमक हस्बे ज़ायक़ा डाला है, बस। अब हमारी ये हांडी तैयार है, ठीक है। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।